कोविड नाइन्टीन वबाई इमराज की वजह से पाकिस्तान की ख़राब होती माशी सूरत हाल पर काबू पाने के एक अहम फैसले में वज़र अजम इमरान खान ने ऐलान किया है कि उनकी हुकूमत एक और इमदादी पैकेज के हसूल के लिए एक बार फिर बैनवा मालियाती फंड आई एम एफ़ से मदद मांगेगी खान ने कहा हम आई एम एफ से बात करने जा रहे हैं क्योंकि हमें आगे की रुकावटें नज़र आ रही हैं जब हमारी मीशत ठीक हो रही थी और तमाम इशारे मजबत थे बदकस्मती से हमें पूरी सूरत हाल और अपने नए एहसास प्रोग्राम का जायज़ा लेना पड़ेगा सर्विस इंडस्ट्री दुनिया में हर जगह बुरी तरह मुतासर हुई है लेकिन पाकिस्तान में हमारी खदमत की सनत वाक़ में बुरी तरह मुतासर हुई है एक और बेल आउट के लिए आई एम एफ़ के दरवाजे खटखटाने की हुकूमती फ़ैसले से तो की जा रही है कि मुल्क को मज़ीद सख्त तामील पैरामीटर्स में धकेल दिया जाएगा इन इकदाम के नफाज से मकामी लोगों की ज़िंदगी पर एक बहुत बड़ा मनफी असर पड़ेगा जो वबाई अमराज का पहले से शिकार है और जो हुकूमत की तरफ से आयद बुनियादी सामान की कीमतों में इजाफे की वजह से ज़िंदगी के बढ़ते हुए अखराजा का सामना कर रहे हैं कहा जा रहा है कि आई एम एफ का दूसरा प्रोग्राम यकीनी तौर पर तामील पर ज़्यादा सख्त पाबंदियों के साथ आएगा जो आने वाले दिन के मकामी लोगों के लिए और भी मुश्किल बना सकता है खान की हुकूमत को भी उसकी नाकाम पॉलिसी पर हिजब इख्तलाफ के बेंचों के अहलियतों के बिना पर शदीद तनकीद का सामना करना पड़ा जो अब हुकूमत को अपने आई एम एफ़ के पास दोबारा कभी नहीं जाने के बड़े दावों की याद दिला रहे हैं